So today we will discuss about the IUPAC nomenclature of the compounds. Okay, such compounds which contain either one or more functional group. Okay, because till now we have seen the examples in which one functional group. Okay, so how the nomenclature has to be done in case of when there is a either one functional group is present or more than that functional groups are okay, other functional groups are present. Okay, so we'll discuss about this now. Okay, so IUPAC names of the compounds containing one or more functional groups include, it includes the names of functional groups. Okay, so now certain functional groups, okay, I'm going to write down that functional groups. Okay, what are the prefixes and what are the suffixes? Okay, and when it has to attach, that we will discuss. Okay, so the functional groups include the name of functional groups, okay, and as a prefix and suffix. So if the functional group, that is COOH, is present, okay, in the compound, okay, so yes, functional group, so we'll discuss about this functional group. And yes, what prefix we have to attach, okay, and what suffix we have to attach. Okay, that we will see. So we'll see very first COOH. Okay, COOH. If this functional group, if it is present, okay, then prefix carboxy. Okay, carboxy, that we have to add. Okay, and a suffix, if it is present, then oic acid. Okay, so you might have used this. Okay, oic acid at the end, suffix which is at the end, and prefix at the initial. Then next is COOR. In that case, alkoxy carbonyl. Okay, alkoxy carbonyl. This prefix that we will have to add, and OH. Okay, OH. This suffix that we will have to add. Okay, same for COCl. Okay, then chlorocarbonyl. Okay, it is chlorocarbonyl. Okay, and yes, that is oil chloride. Okay, OYLCHLORID, chloride. This is the suffix that we will have to add. Okay, in this case of the functional group CONH3. Okay, so CONH2. Okay, then carbo, this is, yes, carbamyl. Okay, so yes, in this way this is, and the suffix that we will have to add is amide. Okay, carbamoyl, and this is amide. Then next one is a Cl, cyanide. Okay, so this is cyano, CYANO, this is the prefix, and nitrile. Okay, nitrile, this is the suffix that we will have to add. Okay, again CHO, yes, this is formyl. Formyl is the prefix, and AL is the suffix that you will have to add. Then in case of the CO, okay, oxo. Okay, and ONE. Okay, then alcohol, OH. Hydroxy. Okay, and yes, OL we are generally using. Okay, and NH2, it is, then amino and amine is the suffix. So in this way, these are the list of few functional groups. Okay, functional groups, their prefix and their suffix. Prefix which has to be attached at the front side of the nomenclature, and the suffix which has to be added at the end of the nomenclature. Okay, so generally ye dekha hai, and actually we are using this. Okay, so these are the we can say modified names of functional groups.
as in IUPAC nomenclature, the functional groups, okay, appearing prefix and the suffix which is mentioned over here. Okay, so now we'll see naming monofunctional compounds, how to name a monofunctional compounds. Before that, we'll see some functional groups and their prefix. Okay, functional group appearing only as a prefix. So these are the functional groups in which there is a prefix appearing as a prefix as well as a suffix, but there are some functional groups in which there will be only prefix. Okay, so which are appearing only as a prefix. So what are that we will see, which are appearing only as a prefix, not as a suffix. Prefix mein hi aayenge wo functional group. Okay, wo dekhenge kaun se. To so functional groups appearing only as a prefix, so these functional groups are NO2. Okay, so in this functional group, the prefix that has to be attached as a nitro. Okay, so there are these functional group in which suffix nahi rahega, sirf prefix rahega. So this is a functional group NO2. Then next X, what is that X? X will be either fluorine ho sakta hai, either chlorine ho sakta hai, either bromine ho sakta hai, either iodine ho sakta hai. Barabar hai, ye functional group hai. Okay, X means group number 17 elements hai ye sare. Okay, fluorine, chlorine, bromine, iodine. So these are called as a prefix halo. Okay, halo bola jata hai inko, halo. So yes, fluoro, chloro, bromo iodo. Okay, so in this way, these are the prefix that we have to add, okay, in front of that. Then next, some are functional group like OR. Barabar hai, OR. अभी इसमें देखो R जो है वो क्या रह सकता है, ओ सी एच थ्री रह सकता है, R के जगह पे सी एच थ्री रह सकता है. ओके, या फिर सी टू एच फाइव ऐसे रह सकता है, एंड सो ऑन. ओके, ऐसे आ सकते. सो दीज आर कॉल्ड एज प्रीफिक्स अलकॉक्सी. अलकॉक्सी किसको क्या बोला जाता है, अलकॉक्सी. अभी देखो कौन सा अलकॉक्सी है, ये है मेथ. बराबर है ना, एक ही कार्बन, दो कार्बन एटम, देन एथ. ओके, सो मिथॉक्सी, ये क्या है, फर्स्ट वन मिथॉक्सी. ओके, मिथॉक्सी. दूसरे में सी टू एच फाइव, सी टू एच फाइव मीन्स वॉट, एथ, इथॉक्सी. ओके, सो दीज आर द फंक्शनल ग्रुप विच इज हैविंग ओनली प्रीफिक्स. ओके, विच आर हैविंग ओनली प्रीफिक्स. ओके, सो बेस्ड ऑन दैट वी विल सी द नेमिंग ऑफ मोनो फंक्शनल कंपाउंड. ओके, सो बेस्ड ऑन दिस विल सी नेमिंग मोनोफंक्शनल कंपाउंड्स को कैसे, मोनोफंक्शनल ग्रुप जो रहते हैं उनको कैसे नोमेनक्लेचर करते हैं, दैट वी विल सी, दैट वी विल डिस्कस. सो नेमिंग मोनोफंक्शनल कंपाउंड्स, हाउ टू नेम, नेमिंग मोनो फंक्शनल कंपाउंड्स, नेमिंग मोनो फंक्शनल कंपाउंड्स. ओके, सो वी हैव टू नेम मोनो फंक्शनल, जहां पे सिर्फ एक ही फंक्शन है, ओके, अटैच्ड है उस ग्रुप में. सो व्हेन अ मॉलिक्यूल कंटेन्स ओनली वन फंक्शनल ग्रुप, द लॉन्गेस्ट कार्बन चेन कंटेनिंग द फंक्शनल ग्रुप इज आइडेंटिफाइड एज अ पैरेंट चेन. सो दिस इज अ वेरी बेसिक रूल टू आइडेंटिफाई पैरेंट चेन. हम लोग कैसे आइडेंटिफाई करते हैं पैरेंट चेन? ओके, सो लॉन्गेस्ट कार्बन चेन देखते हैं, एंड अभी ये फंक्शनल ग्रुप कौन सा अटैच्ड है, ओके, कौन सा फंक्शनल ग्रुप उसको अटैच्ड है वो देखेंगे, और उसके हिसाब से नॉमेनक्लेचर देखेंगे हम लोग, एज वेल एज ओके पीछे वाले जो हमने जो भी रूल्स देखे आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर के, व्हाट इज हाउ टू लोकेट द लोकेंट. ओके, लोकेंट नंबर, दैट ऑल्सो विल बी सेम हियर. ओके, उसी तरह से हमें लोकेट करना है. ओके, प्रेफरेंस वगैरह जो देना है हमें. सो नाउ पैरेंट चेन एंड नंबर्ड सो एज टू गिव अ स्मॉलेस्ट लोकेंट नंबर. वी नो दैट वी आर जनरली गिविंग स्मॉलेस्ट लोकेंट नंबर. जो पहला फंक्शनल ग्रुप है, जो भी फंक्शनल ग्रुप आने वाला है इस पर्टिकुलर कंपाउंड में, तो वाइल गिविंग लोकेंट नंबरिंग, तो प्रेफरेंस क्या होना चाहिए, द लोवेस्ट लोकेंट नंबर आना चाहिए. ओके, दिस रूल ऑलरेडी वी हैव स्टडीड. ओके,
lowest locant number, we have to look at the lowest locant number. Okay, जो functional group है उसको lowest locant number आना चाहिए. किस side से आ रहा है वो देखना है. So the parent name is modified by applying a appropriate suffix. Okay, अभी देखो जो parent जो भी group है. Okay, so a parent name is modified. Okay, parent name को हमें क्या करना है, modify करना है. Okay, कैसे modified करेंगे, अभी जस्ट देखा हम लोगों ने कौन सा फंक्शनल ग्रुप है उसके हिसाब से. ओके, व्हाट काइंड ऑफ अ सफिक्स, ओके व्हाट काइंड ऑफ अ सफिक्स, ओके सफिक्स इज रिक्वायर्ड फॉर दैट फंक्शनल ग्रुप. ओके, कौन सा फंक्शनल ग्रुप है और उसके लिए कौन सा सफिक्स लगता है, अभी जस्ट देखा हम लोगों ने. ओके, सो बेस्ड ऑन दैट दैट पर्टिकुलर सफिक्स वी विल ऐड. ओके, वो पर्टिकुलर सफिक्स हम लोग क्या करेंगे उसमें ऐड करेंगे. So right now we are discussing about the naming monofunctional compounds. Okay, naming monofunctional compounds. So we'll see how to name this monofunctional compounds. Okay, with the help of examples. So the parent name is modified by applying appropriate suffix, and location of the functional group is indicated where necessary. Okay, location. What is that? A location of functional group. Location of functional group is nothing but its locant number. Its locant number. अभी ये locant number कहाँ पे देना है और कहाँ पे नहीं देना है. Okay, that also we will see. So have a look at this naming monofunctional, mono single. जिसमें सिर्फ single एक functional group पर present रहता है. उस compound के लिए कैसे nomenclature देना है वो देखेंगे. And after that we will see how nomenclature is given for more functional group whenever there is a more number of functional groups are present. Okay, so let us start with only single functional group, that is a monofunctional group. Okay, so take the example of this. Suppose, okay, CH3, okay, CH2, okay, and COOH. Now while गिविंग नंबरिंग, अगर आप नंबरिंग दोगे तो हम लोग नंबरिंग कार्बन से देते हैं तो इसको ही फर्स्ट नंबर आएगा, बराबर है. COH is itself a functional group in which there is a one carbon atom, बराबर है. उसी functional group में carbon atom already present है. तो हम लोग जब नंबरिंग देंगे तो definitely उसी इससे देंगे 1, 2, 3, 4, like this we will give numbering, बराबर है. उसी functional group में ही directly carbon एक आ रहा है, बराबर है. So right now, if we give left side से नहीं देंगे हम लोग, right side से देंगे, because this is a functional group. COOH is a functional group. So in this way, now what we will have to add? Yes, 1, 2, 3, 4 carbon atoms. That's why but बराबर है. One यहाँ पे लिखने की ज़रूरत नहीं है. Okay, no need to write one. Okay, now what is the suffix that we have written in case of COOH? Oic acid. Okay, अभी ये यहाँ पे देखो butanoic acid, बराबर है. ब्यूटेन का हो गया ब्यूटानोइक, ओइक एसिड. ओके, ब्यूटानोइक एसिड. सो दिस इज द एग्जांपल. ओके, लेट अस सी अनदर एग्जांपल. देन यस, CH3. ओके, CH3, देन CH2. ओके, उसके बाद में ये है कार्बन फंक्शनल साइनाइड फंक्शनल ग्रुप, ट्रिपल बॉन्ड विद दिस नाइट्रोजन. ओके, तो ये देखो, ये फर्स्ट हो गया, ये सेकंड हो गया, ये थर्ड हो गया कार्बन, बराबर है. फर्स्ट, नाउ ये 1, 2, 3 मींस प्रोप, प्रोपेन नाइट्राइल. ओके, प्रोपेन नाइट्राइल. ओके, वन लिखने की जरूरत नहीं यहाँ पे, बिकॉज नाइट्राइल वन यहाँ पे लिखने की जरूरत नहीं. सो इन दिस वे दिस इज द नॉमिनक्लेचर. ओनली सिंगल फंक्शनल ग्रुप, यहाँ पे देखो सिंगल फंक्शनल ग्रुप, यहाँ पे देखो सिंगल फंक्शनल ग्रुप इज प्रेजेंट. ओके, लेट सी अनदर एग्जाम्पल ऑल्सो. ओके, जिसमें दूसरा कोई फंक्शनल ग्रुप है, CH2, CH3. राइट नाउ लुक एट दिस. यस, नंबरिंग कहाँ से देंगे, इसको वन देंगे, इसको टू देंगे, सेकंड वाला कार्बन है, थर्ड वाला कार्बन है, फोर्थ है, फाइव. अभी इसमें थोड़ा सा देखो, यहाँ पे टू ऐड करना पड़ेगा. ओके, सो यस, CO. नाउ पेंटेन. ओके, 1, 2, 3, 4, 5. ओके, पेंटेन 2, यस, CO. CO में देखो आप कौन सा, यस, ONE. ओके, विच सफिक्स इज एडेड, प्रॉपर सफिक्स इज ONE. सो व्हाइल गिविंग नॉमिनक्लेचर, यस, लोवेस्ट लोकल नंबर के तरफ ध्यान देना है, पेरेंट नेम मॉडिफाई करना है,
कैसे मॉडिफाई करना है, सफिक्स का जो फंक्शनल ग्रुप है उसको ऐड करना है। सफिक्स ये फंक्शनल ग्रुप है CO, ओके, उसका सफिक्स होता है ONE, ओके, ये CN साइनाइड, ये है नाइट्राइल, ओके, ये है COH ओइक एसिड। इन दिस वे दीज आर दी फंक्शनल ग्रुप एंड देयर रेस्पेक्टिव सफिक्स को हमें ऐड करना है व्हाइल गिविंग नॉमेनक्लेचर फॉर अ सिंगल सिंगल मोनो फंक्शनल ग्रुप, ओके, मोनो फंक्शनल ग्रुप में, ओके। सो व्हेन द फंक्शनल ग्रुप कैन नॉट बी यूज्ड एज अ सफिक्स, ओके, व्हेनेवर द फंक्शनल ग्रुप, अगर मान लो फंक्शनल ग्रुप कैन नॉट बी यूज्ड एज अ सफिक्स एंड कैन बी ओनली द प्रीफिक्स, और जब आप इसे प्रीफिक्स ही यूज कर सकते, द मॉलिक्यूल इज नेम्ड एज पैरेंट अल्केन, ओके, सो लेट अस अंडरस्टैंड दिस, ओके, यस। सो व्हेन फंक्शनल ग्रुप, व्हेन सपोज अ फंक्शनल ग्रुप, व्हेन फंक्शनल ग्रुप कैन नॉट बी यूज्ड एज सफिक्स, ओके, इट कैन नॉट बी यूज्ड एज सफिक्स। अभी देखो ऐसा भी हो सकता है कि फंक्शनल ग्रुप जो है, ओके, फंक्शनल ग्रुप FN इज अ फंक्शनल ग्रुप व्हिच कैन नॉट बी यूज्ड एज अ सफिक्स, हो सकता है कभी-कभी, ओके, सो इन दैट केस, ओके, एंड इट कैन बी ओनली द प्रीफिक्स, द मॉलिक्यूल इज नेम्ड एज अ पैरेंट अल्केन, ओके। तो मॉलिक्यूल को किस तरह से नाम देना है हमें, मॉलिक्यूल का जो नॉमेनक्लेचर है, ओके, दैट हैज टू बी गिवन बेस्ड ऑन अ पैरेंट अल्केन, पैरेंट उसका अल्केन कौन सा है, अल्केन, ओके, कौन सा, पैरेंट अल्केन, ओके, कैरिंग द फंक्शनल ग्रुप एज सब्स्टिट्यूएंट, ओके, कैरिंग फंक्शनल ग्रुप एज सब्स्टिट्यूएंट एट स्पेसिफाइड कार्बन, ओके, लेट अस लुक एट दिस एग्जांपल, सपोज ये है CH3, ये है CH2, ओके, ये है CH2, ओके, नाउ NO2, ओके, अभी देखा हम लोगों ने NO2 इज नाइट्रो, ओके, सो right now this NO2, this functional group, there is no suffix in this functional group. Abhi just dekha hum logon ne example table mein likha hum logon ne, okay, so there are some functional group which is having prefix as well as suffix, but there are certain functional group which are not having suffix, okay, which cannot be used as a suffix, okay, then molecule it is named as a parent alkane. Chalo alkane kaun sa hai, ye 1 2 3 3, okay, so it is yes first second or third. देखो ये जो nitrile जो है, oh sorry, ये जो nitro जो है, ये O2 nitro, ये जो functional group है, ये किस carbon से attached है, first से attached है, इसीलिए first one, कौन सा है, prefix ही आता है, बराबर है ना, NO2 ना, इसमें suffix नहीं है, क्या है, prefix है, क्या है, prefix nitro, nitro is the functional group, okay, इसके पहले जो नॉमेनक्लेचर देखा हम लोगों ने वो अलग है, सफिक्स ऐड किया हम लोगों ने उसमें, एट द एंड ऐड किया, बट राइट नाउ NO2 नाइट्रो इज नॉट हैविंग अ सफिक्स, यानी पीछे वाला वर्ड नहीं है उसका, आगे वाला ही वर्ड है नाइट्रो, ओके, नाइट्रो एंड देन 1 2 3 मींस मेथ 8 प्रोप, सो प्रोपेन, ओके, डायरेक्टली अल्केन का नाम दे देना है, पैरेंट अल्केन, पैरेंट अल्केन कैसे आइडेंटिफाई किया हम लोगों ने, 1 2 3 3 कार्बन एटम्स आर प्रेजेंट, 1 2 3 मींस मेथ 8 प्रोपेन, ओके, सो दिस इज द प्रॉपर नेम ऑफ दिस पर्टिकुलर कंपाउंड व्हेनेवर इट इज व्हेनेवर दैट फंक्शनल ग्रुप इज नॉट हैविंग अ सफिक्स नेम, सिर्फ उसको जब प्रीफिक्स रहता है तो ऐसे नाम देते हैं, ओके, अनदर एग्जांपल देखते हैं, यस OCH3 दैट इज मेथॉक्सी, ओके, तो ये देखो CH3 और ये देखो CH, उसके बाद में CH3, ओके, ये OCH3, अभी जस्ट देखो OCH3 इज ऑक्सी, बराबर है ना, अल्कोक्सी, अल्कोक्सी फंक्शनल ग्रुप है विच इज नॉट हैविंग अ सफिक्स, उसको क्या है, सिर्फ प्रीफिक्स ही है, ओके, और क्या प्रीफिक्स है, यस, अभी उसकी लोकेशन देखो, अब चाहे लेफ्ट साइड से लो राइट साइड से लो एक ही लोकेशन आएगी, सेकंड लोकेशन पे, सो 2, यस, क्या है वो, मेथॉक्सी, METHOXO, मेथॉक्सी, और पैरेंट अल्केन कौन सा है, 1 2 3 3 मेथ 8 प्रोपेन, ओके, 2 मिथॉक्सी प्रोपेन, दिस इज द आईयूपीएसी नेम, ओके, सो इन दिस वे वी हैव सीन द नॉमेनक्लेचर फॉर अ मोनो फंक्शनल एंड
whenever it is having both suffix and prefix, और ऐसे फंक्शनल ग्रुप जिसमें सिर्फ prefix होता है उसकी भी हमने अभी nomenclature देखा. Okay, so let us see the next. Whenever for a polyfunctional compounds, okay, naming monofunctional compound, okay, अभी polyfunctional देखते हैं. Okay, whenever it is having many functional group attached to the same compound, how to give a nomenclature? What are the rules that we have to follow? That we will see. Okay, so polyfunctional compounds, how nomenclature has to be given? Polyfunctional compounds, polyfunctional compounds, the compounds which is having many functional groups in that compound, okay, called as a polyfunctional compounds. Okay, organic compounds possessing two or more functional group. Okay, this may be same or different. ऐसा भी हो सकता है same functional group repeat हो गया हो या फिर different functional groups है. So in their molecules that are called as a polyfunctional compounds, and when there are two or more different functional groups are okay, one of them is selected as a principal functional group. Okay, so in case of polyfunctional compounds, what we have to select? We have to select one principal, क्योंकि एक तो दोनों whenever it is having two or more than that, तो उन दोनों में से या तीनों में से हमें क्या करना पड़ेगा, एक select करना पड़ेगा principal. Okay, we have to select principal functional group. Okay, principal functional group हमें select करना पड़ेगा. Now how to select this principal functional group? Why we need to select a principal functional group? क्योंकि उसमें देखो दो है या दो से ज्यादा है functional group, तो हमें एक तो select करना पड़ेगा principal functional group जो main है. Okay, उसमें so how to select that principal functional group, and others are considered as a substituents. Okay, and others functional group, these are considered as substituent. Okay, these are considered as substituents. Okay, have a look at this once again, all of you. If there are, in case of polyfunctional compound, we have to select one principal functional group. Polyfunctional है यानी definitely उसमें दो या दो से ज़्यादा रहेंगे functional group. And in that case, we have to select very first thing, that principal functional group. And after that, we have to the remaining functional group will be a considered as a substituents. Okay, बाकी जो है वो substituents उनको consider किया जाएगा. So principal functional group is used as a suffix of the IUPAC name. Okay, तो देखो ये जो principal functional group रहेगा, okay, principal जो group रहेगा, okay, so that principal functional group is used as a, that is used as a suffix. तो इसका जो suffix रहेगा वो use करेंगे हम लोग. Okay, suffix of IUPAC name, of IUPAC name. Okay, so whatever the suffix of this principal functional group, okay, फिर से देखो यहाँ पे जो principal functional group रहेगा उसका जो suffix रहेगा, that we will be used as IUPAC name. Okay, while other substituents are written with appropriate prefixes. Okay, while other substituents, जो भी other substituents रहेंगे, okay, so that will be written with appropriate prefixes. That will be written with the appropriate, जो भी उसके prefixes रहेंगे, appropriate prefixes. So we'll see what is that. Okay, appropriate prefixes से लिखेंगे. Principal functional group will be considered, okay, as, and it will be used as the suffix of IUPAC name. उसका suffix use करेंगे, और बाकी जो other substituents है उसके हम लोग prefix हम लोग use करेंगे, okay, with appropriate prefixes. So we'll see with the help of example. So principal functional group is decided on the basis of the order. Now on what basis? Okay, what is the order? Okay, to decide, what is the order to decide principal functional group? Okay, what is the order to decide the principal functional group? Because based on the reactivity or based on the different functional group, okay, there is an order. And what is that order? Very first COOH. Okay, uske baad SO3H, uske baad
COOR. ओके, ऑर्डर ऑफ देयर सिलेक्टिविटी, सबसे पहले इसको प्रेफरेंस मिलेगा इन दोनों में से, इन दोनों में से इसको प्रेफरेंस मिलेगा अगर है तो उसमें, बिकॉज राइट नाउ वी आर डीलिंग विद द मल्टीपल ओके पॉलीफंक्शनल ग्रुप्स, पॉलीफंक्शनल कंपाउंड्स. पॉलीफंक्शनल कंपाउंड्स में दो या दो से ज्यादा रहेंगे तो हमें प्रेफरेंस किसको देना है, किसको प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप बनाना है, वो कौन डिसाइड करेगा? दिस ऑर्डर विल डिसाइड. ओके, COOR, देन द नेक्स्ट वन इज द COCl. ओके, द नेक्स्ट वन इज द CONH2. द नेक्स्ट वन इज द साइनाइड. ओके, साइनाइड CN. ओके, द नेक्स्ट वन इज द CHO. ओके, द नेक्स्ट वन इज द CO कीटोन. ओके, द नेक्स्ट वन इज अल्कोहल OH. ओके, सो यस, देन यस NH2. ओके, NH2 दैट इज अमीनो. ओके, देन NH2 के बाद है यस C. ओके, एंड यस ट्रिपल बॉन्ड लाइक दिस. ओके, सो इन दिस वे द प्रेफरेंस, इन दोनों में से इसको प्रेफरेंस मिलेगा, इन दोनों में सपोज इसको प्रेफरेंस मिलेगा. सो बेस्ड ऑन दिस इज द ऑर्डर टू डिसाइड द प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप. ओके, दिस इज द ऑर्डर टू डिसाइड द प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप. ओके, सो नाउ लेट अस अंडरस्टैंड. ओके, लेट अस अंडरस्टैंड द IUPAC रूल्स. ओके, व्हाट आर द IUPAC रूल्स फॉर नेमिंग मोनो और पॉलीफंक्शनल कंपाउंड्स. ओके, मोनो और पॉलीफंक्शनल कंपाउंड्स कैसे नाम देते हैं, चलो वो देखेंगे हम लोग अभी. बाय यूजिंग दीज रूल्स, यस, बाय यूजिंग दीज रूल्स. ओके, नाउ वी विल सी. ओके, द IUPAC. ओके, रूल्स फॉर नेमिंग मोनो और पॉलीफंक्शनल कंपाउंड्स. ओके, IUPAC रूल्स. ओके, IUPAC रूल्स फॉर नेमिंग मोनो और पॉलीफंक्शनल कंपाउंड. मोनो और पॉलीफंक्शनल कंपाउंड्स, दैट इज ग्रुप्स. ओके, ग्रुप्स तो हो गया, अभी कंपाउंड्स को हम लोग नाम देंगे, चलो. ओके, सो मेन हेडिंग इज व्हाट IUPAC नॉमेनक्लेचर ऑफ द कंपाउंड्स कंटेनिंग वन और मोर फंक्शनल ग्रुप. ओके, अभी देख लिया हम लोगों ने फंक्शनल ग्रुप के हिसाब से व्हाट प्रायोरिटी हैज टू बी गिवन. ओके, इफ इट इज अ मोनो फंक्शनल और इट इज अ पॉलीफंक्शनल. ओके, अभी इन कंपाउंड्स को हम लोग रूल्स असाइन करेंगे. ओके, सो वेरी फर्स्ट रूल, द लॉन्गेस्ट कार्बन चेन कंटेनिंग बियरिंग अ सिंगल और प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप इज आइडेंटिफाइड. ओके, सो फर्स्ट रूल इज कॉमन, लॉन्गेस्ट चेन दैट वी हैव टू कार्बन चेन वी हैव टू सिलेक्ट. ओके, लॉन्गेस्ट कार्बन चेन वी हैव टू सिलेक्ट विच इज कैरिंग फंक्शनल ग्रुप, कैरिंग फंक्शनल ग्रुप. ओके, कैरिंग फंक्शनल ग्रुप, उसमें भी हमें आइडेंटिफाई करना है कि प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप होना चाहिए. ओके, प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप एंड इज आइडेंटिफाइड एज अ पैरेंट चेन. ओके, ये प्रिंसिपल जो फंक्शनल ग्रुप रहेगा दैट विल बी व्हाट, दैट विल बी ट्रीटेड एज अ पैरेंट चेन. ओके, दैट विल बी ट्रीटेड एज अ पैरेंट चेन. दिस ऑलरेडी वी हैव ऑलरेडी स्टडीड दिस. ओके, हमने ऑलरेडी बोला है कि व्हाट वी हैव टू आइडेंटिफाई इज द प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप हमें आइडेंटिफाई करना है. तो पहले तो उसी चेन को सिलेक्ट करना पड़ेगा जिसमें प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप हो, बराबर है. सो यस, एंड ईथर इज नेम्ड एज अल्कोक्सी अल्केन. ओके, उसमें जो ईथर है इसको जो नाम है वो दिया जाता है अल्कोक्सी अल्केन, अल्कोक्सी अल्केन. सो ये रूल है. ओके, सो दिस इज द रूल. And while naming it, the larger alkyl group is chosen as a parent chain. Okay, so while naming it, larger alkyl group, जो larger alkyl group जो रहेगा, alkyl group, larger alkyl group is chosen as a parent chain. उसी को select किया जाएगा parent chain. Okay, so yes, the numbering of the parent chain is done so as to give the lowest possible local number to a carbon atom of this functional group. Okay, so ye to first rule hai. Okay,
सो दैट वी हैव टू सिलेक्ट लोकल नंबर इन सच ए वे दैट वो जो पैरेंट चेन में जो रहेगा उसमें जो फंक्शनल ग्रुप जो अटैच है उसको सबसे लोवेस्ट लोकल नंबर आना चाहिए. ओके सो फर्स्ट इज लोवेस्ट लिख लेता हूं मैं यहाँ पे लोवेस्ट लोकल नंबर. सो लॉन्गेस्ट कार्बन चेन we have to select in such a way that the functional group containing the principal functional group and which is selected as a parent chain, and in case of ether the name is given as alkoxy-alkane and larger alkyl group is chosen as a parent chain. Okay, so this is the rule. Second is the name of the parent hydrocarbon. Okay, now parent hydrocarbon, okay, parent hydrocarbon, the name of the parent hydrocarbon is modified adequately with appropriate suffix. Okay, उसको हमें क्या करना है, मॉडिफाई करना है. ओके द नेम हैज टू बी मॉडिफाइड विथ अप्रोप्रिएट सफिक्स. ओके विथ अप्रोप्रिएट सफिक्स, प्रॉपर सफिक्स हमें क्या करना है उसमें. यस वी हैव टू गिव अप्रोप्रिएट सफिक्स. ओके बेस्ड ऑन अ पैरेंट हाइड्रोकार्बन. ओके इन अकॉर्डेंस विद द सिंगल और प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप. ओके इन अकॉर्डेंस विद, अगर सिंगल फंक्शनल ग्रुप है तो ओके और या फिर मल्टीपल फंक्शनल ग्रुप है तो ओके उसके हिसाब से पैरेंट हाइड्रोकार्बन को हमें मॉडिफाई करना है उसके सफिक्स. जस्ट नाउ वी हैव मॉडिफाइड द नेम. ओके व्हेनेवर द फंक्शनल ग्रुप इज हैविंग अ प्रीफिक्स एंड द सफिक्स, सफिक्स देते हैं हम लोग. एंड व्हेनेवर द फंक्शनल ग्रुप इज हैविंग ओनली प्रीफिक्स, तो देखो नॉमेनक्लेचर कैसे देते हैं. अभी जस्ट देखा हम लोगों ने हाउ द नेम्स इज टू बी गिवन इन केस ऑफ फंक्शनल ग्रुप विच आर हैविंग ओनली प्रीफिक्स. ऐसे फंक्शनल ग्रुप जिसमें सिर्फ प्रीफिक्स होता है, सफिक्स नहीं होता है, उसको क्या देना पड़ता है, प्रीफिक्स पहले ऐड कर लेना पड़ता है. ओके सो दिस सेकंड रूल इज आल्सो क्लियर. नाउ थर्ड, द नेम ऑफ द अदर फंक्शनल ग्रुप्स. ओके नाउ द नेम ऑफ अदर फंक्शनल ग्रुप विच वी आर ट्रीटिंग एज अ सब्स्टिट्यूएंट. ओके नेम ऑफ अदर फंक्शनल ग्रुप, जो बाकी जो फंक्शनल ग्रुप है अटैच. ओके उसका क्या करना है, देन which are attached to the modified name as a prefix. Okay, so name of the other functional group, okay, agar hai wahan pe, that are attached, which are attached, okay, to this modified as, modified name as prefix, name as prefix. So we have to add the prefix and we have to modify their name. Okay, modify their name if there is any other functional groups are present, okay, in that compound. So the locant number of all the functional groups are indicated before the corresponding suffix and prefix. Locant number dena hai hame, and the carbon atom in COOR, COCl, CONH2, CN, CHO is the first carbon. Ye to maine aapko pehle hi bata diya tha. Okay, so while giving the carbon atom, okay, so carbon atom, because there are some functional group, isme kya hota hai, ye dekho COOR, isme ye carbon atom pehle hi isme aa gaya. Okay, see us functional group mein aa gaya. COCl usme dekho, CONH2 usme dekh lo aap log. Okay, then cyanide CN mein dekho, okay, in CHO. Okay, so look at all these functional group. ओके इसमें क्या हो रहा है, इस फंक्शनल ग्रुप में ही कार्बन आ रहा है एंड दीज आर ओके दीज आर कॉल्ड एज अ C1. दिस विल बी ट्रीटेड एज अ फर्स्ट कार्बन एटम इन द कार्बन चेन. जो भी चेन पैरेंट चेन जो भी सिलेक्ट कर रहे हैं हम लोग, इसमें फर्स्ट वाला कार्बन कौन सा होगा, वो जो फंक्शनल ग्रुप से अटैच जो कार्बन है, उस ऑलरेडी फंक्शनल ग्रुप में जो कार्बन प्रेजेंट है, दैट विल बी कंसिडर्ड एज द फर्स्ट कार्बन. Okay, that will be treated, that itself will be treated as a first carbon. Okay, तो उसी को first carbon हम लोग treat करेंगे. Okay, so C1 by rule and therefore is not mentioned in IUPAC name. और उसके कारण क्या होता है, अभी जस्ट हम लोगों ने देखा while giving a nomenclature to suppose ये देखो जैसे butanoic acid nomenclature दिया हम लोगों ने, बराबर है. So there is what, one COH, first इसको ही attached है वो first functional group को ही first carbon attached है COOH ने. So that's why we have not given their name as yes okay butanoic one or butane one oic acid, ऐसे nomenclature नहीं दिया हम लोगों ने उसको. Okay, so that's why this C1
rule, and therefore it is not mentioned in IUPAC name, and that's why this C1 is not mentioned. The C1 is not mentioned in IUPAC name. इसको हम लोग मेंशन नहीं करते हैं आईयूपीएसी नेम में, क्योंकि जो C1 है, फर्स्ट कार्बन जो एटम एटम है वो कहाँ पे है, ये उसी फंक्शनल ग्रुप में प्रेजेंट है, इसीलिए उसको हमने वन नाम नहीं दिया तो भी चल जाता है. ओके, सो दिस इज द रूल. ओके, दिस इज द रूल दैट वी विल हैव टू फॉलो. ओके, सो द आईयूपीएसी नेम, सपोज इफ वी सी एग्जाम्पल, चलो CH3, ये देखो CH, ये देखो ये एक फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है. ओके, और दूसरा सपोज यस CH2, सॉरी इसमें OH फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है और ये हो गया CH. राइट नाउ लुक एट दिस एग्जांपल. ओके, सो दिस इज अ पॉली फंक्शनल कंपाउंड. ओके, देखो एक फंक्शनल ग्रुप है, दूसरा फंक्शनल ग्रुप है. चलो नॉमेनक्लेचर हम लोग चल डेफिनेटली यहां से देंगे, 1, 2 का सेकंड कार्बन, थर्ड कार्बन, फोर्थ कार्बन एंड फिफ्थ कार्बन. यस, इसका नाम देखो क्या आएगा, नेम विल बी ओके द प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप. ओके, हियर इज अ यस कीटोन, दिस इज अ प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप, सीओ विल बी द प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप एंड विच इज लोकेटेड एट द थर्ड कार्बन, थर्ड कार्बन में लोकेटेड है. ओके, एंड द ओएच फंक्शनल ग्रुप, ओके the hydroxy substituent, okay, hydroxy OH, okay, so OH का जो है हम लोग क्या यूज करेंगे, prefix. यहाँ पे देखो parent hydrocarbon का हमें suffix लेना है और other जो functional group से उसका prefix लेना है. okay, so now the name of this, okay, will be yes, second location पे है hydroxy, okay, hydroxy. समझ में आया ना हाइड्रोक्सी क्यों लिया, बिकॉज ओ एच इज द सेकेंडरी या फिर हम लोग बोल सकते अदर फंक्शनल ग्रुप. ओके, अदर देन प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप, सीओ दिस इज द प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप, तो सीओ का क्या लेंगे हम लोग, सफिक्स लेंगे. क्या है सीओ का सफिक्स, ओ एन ई इज द सफिक्स, ओ एच इज द फंक्शनल ग्रुप, इट इज अदर फंक्शनल ग्रुप, ये प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप नहीं है, इसका क्या लेंगे हम लोग, इसका प्रीफिक्स लेंगे. क्या है इसका प्रीफिक्स ओ एच का, हाइड्रोक्सी. ओके, हाइड्रोक्सी, सो ये देखो प्रीफिक्स लिया हम लोगों ने अदर इसका ओएच का फंक्शनल ग्रुप का, सो हाइड्रोक्सी. देन पेंटेन, 1, 2, 3, 4, 5 पेंटेन, PENTAN. ओके, ये पेंटेन. देन यस, नाउ एट थ्री लोकेशन पे कौन सा ग्रुप है, यस ONE, उसका क्या लिया, सफिक्स लिया. फॉर योर अंडरस्टैंडिंग ओके आई विल मेंशन दिस एज अ सफिक्स, ये देखो सफिक्स है और हाइड्रोक्सी ये क्या है, प्रीफिक्स है. प्रीफिक्स किसके लिए लेना है, प्रीफिक्स किसके लिए लेना है, अदर फंक्शनल ग्रुप है तब. ओके, और प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप कौन सा है, सीओ इज द प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप, उसका सफिक्स लेना है. सो दैट इज द पैरेंट हाइड्रोकार्बन, ओके दैट इज अ प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप. ओके, सो इन दिस वे द नॉमेनक्लेचर ओके हैज टू बी गिवन फॉर मोनो एंड पॉलीफंक्शनल कंपाउंड्स. ओके, सो in the next lecture, okay, we will see the different IUPAC nomenclature, okay, of substituted benzene. Okay, we will see the IUPAC nomenclature of benzene. Okay, benzene ring ka hum log dekhenge. Okay, so this is it for today's lecture.